मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ अलहदिल्लाबीन वसलात वसलाम अला रसूल करीम अल्लाह के रसूल सलाम अचानक पूछते हैं ए जब्राइल ये आवाज़ कैसी है इस वक़्त आप सल्ला में राज पर हैं आप और हम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखने वाले हैं हमारा ईमान है जैसे अल्लाह सुबहाना हुआ ने कुरान में फ़रमाया सुबह नज़ी असरा बे मिनल मस्जिदिल मस्जिद इलल मस्जिद इलल मस्जिद अलअसा पाक है अजीम है वज़ात जो ले गई अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक और उसके बाद का सफ़र असरा बल्म राज कहलाता है जिसकी तफासिल मुस्त हदीस में हमारे ईमान का हिस्सा है ये वो वक्त है जब अल्लाह से मुलाकात के बाद कहाँ हुई होगी अल्लाह और उसके रसूल ही जानते हैं जब अल्लाह ने फरमाया कि एजब्राहील मोहम्मद सलाम को जाओ जन्नत दिखा कर लाओ जन्नत का मुआयना कराओ जन्नत में आप चल रहे हैं कि आपको कोई आहट महसूस होती है जब्राहल से पूछते हैं अजब्राहिल ये क्या आवाज़ है अल्लाह इब्राहल ने जवाब दिया है अल्लाह के रसूल ये बिलाल के कदमों की आवाज़ है अल्लाह के रसूल ये बिलाल के कदमों की आवाज़ है रजी अल्लाह मेराज का सफ़र किया देखा जो कुछ अल्लाह ने दिखाया वापस आए जहन में ये बात मौजूद थी कभी वक्त मिला गालिबा तनहाई में ही पूछा होगा ऐसा सवाल कि बिलाल तेरा वो कौन सा अमल है कि तेरे उस अमल की इतनी बड़ी फजीलत है कि मैंने जन्नत में तेरे क़दमों की आहट की आवाज़ सुनी फरमाया तोफ़ किया होगा सोचा होगा जबरा बिलाल रज़िया तैनों ने उनकी खुशी का क्या ठिकाना होगा जब अल्लाह के आखिरी रसूल सलाम के मुँह मुँह मुबारक से ये सुना आपने कि जन्नत में रसूल अल्लाह ने मेरे कदमों की आवाज़ सुनी फरमाया मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मेरी ऐसी तो कोई इबादत नहीं है बस एक आदत है मेरी कि जब मेरा वज़ू टूट जाता है तो मैं दोबारा वजू कर लेता हूँ जैसे ही मेरा वजू ख़त्म होता है इंसान इंसानी बशरी कमजोरियों की वजह से मैं अपना वज़ू दोबारा कर लेता हूँ यानी मुस्तकिल वज़ू की हैसियत में रहता हूँ अल्लाह अकबर मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों मेरे दोस्तों वज़ू से रहना कौन सी बड़ी या मुश्किल बात है अंदाज़ा लगाइए वजू से रहना सिर्फ यही रहन यही नहीं है कि हम वजू से हों जब वज़ू से होंगे होंगे हम तो हमारी ज़िंदगी भी वजू की तरह पाक और साफ रहेगी साली रहेगी नेक रहेगी इज्तना करेंगे हम हर गलत बात से बुराई बुरी लगेगी कुछ भी करते हुए एहसास होगा कि मेरा वजू है इस एक वज़ू के वजह से अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबी के कदमों की आवाज़ जन्नत सुनी काश मैं और आप भी उन्हीं लोगों में से बन जाएं कि जब उनका वजू ख़त्म हो जाए तो वो दोबारा वजबू कर लिया करें अल्लाह मुझे और आपको अमल करने के तोफ़ी तरमाए व मैन अलबलाग व आखिर दावाना अनिलदुल्ल आलमीन